अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ खैरियत आफियत के साथ होंगे। काफ़ी सारे दोस्त पूछते हैं मुस्तफ़ा खान आपका शोरूम कहाँ पे है, उसकी जो है लोकेशन आप बताएं। मुस्तफ़ा खान ट्रैक्टर शोरूम कोटला जाम बक्कर पंजाब में है और उसकी मेन निशानी ये है कि मेन रोड के ऊपर जो है एक रेड ब्राउन कलर का एक बड़ा गेट लगा हुआ है और ये कोटला जाम मोड़ से थोड़ा सा पहले यानी कि बक्कर रोड के ऊपर वाक़या है। तो आप आएँ, विज़िट करें। काफ़ी सारा स्टॉक मौजूद है ट्रैक्टर्स का। 6 मॉडल, 9 मॉडल, 15 मॉडल, 16 मॉडल, 17 मॉडल और 24 मॉडल फ्रेश स्टॉक भी हमारे पास मौजूद है। नीज़ इसके साथ आपको जो है अलगाजी ट्रैक्टर भी मिल जाएगा।